أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم الرؤوف الرحيم اما بعد ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا سيد الكونين يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيد الدارين يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك وأزواجك وبناتك أجمعين إلى يوم الدين أما بعد آج کی یہ پروقار تقریب پیر طریقت رہبر شریعت منبع رشد و ہدایت واقف اسرار رموز حقیقت جناب صاحبزادہ پیر سید امجد حسین شاہ صاحب دامت برکاتہم العالی آپ کے لخت جگر جناب صاحبزادہ پیر سید فاروق حسین شاہ صاحب زید مجدہو آپ کی تقریب سعید شادی مبارک کے موقع پر ذکر مصطفیٰ کے عنوان سے یہ مجلس انعقاد پذیر ہے. ہماری کتنی خوشبختی ہے نا کہ جب دکھ میں چور ہوں کوئی نظر نہ آئے تو بھی ذکر مصطفیٰ سہارا دیتا ہے, اور جب خوشیوں میں بھرپور ہوں تب بھی ذکر مصطفیٰ سے خوشی ہوتی ہے. تو آپ احباب یقیناً اللہ والوں کے ساتھ آپ کی ایک وابستگی ہے, تو میرا نہیں خیال آپ کو کہنا پڑے گا کہ جب بات سمجھ آئے تو محبت سے سبحان اللہ کہہ دیجئے گا. رات کے اس پہر میں میں یقین رکھتا ہوں کہ سردی ضرور ہے مگر آپ کے جذبات ٹھنڈے نہیں بلکہ ذکر مصطفیٰ سے مزید گرم ہو گئے ہیں. جتنے اب آپ موجود ہیں ذرا محبت سے کہیے سبحان اللہ. جے تینے کو موجود میں پھر خیر ہے, تو جے ود نے ذرا گج کے کہہ لو سبحان اللہ. اب احباب ایسے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ میرا امتی ہو اور استقامت سے میری ذات پر 50 مرتبہ روزانہ درود و سلام پڑھتا ہے, فرمایا میں اسے یہ صلہ دوں گا کہ صافحتہ یوم القیامہ, فرمایا بروز حشر میں اسے بلا کر اپنے ہاتھوں سے مصافحہ فرماؤں گا. تو جڑا جڑا چاند ہے کہ نبی نال بروز حشر میرا مصافحہ ہو جائے وہ ذرا بآواز بلند ایسے درود پاک پڑھے جیسے سرکار کے دیوانے پڑھا کرتے ہیں. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ, دنیا سے بے نیاز کیا دنیا سے بے نیاز کیا, آقا تیرے نام نے دنیا سے بے نیاز کیا, آقا تیرے نام نے ہم کو بچا لیا ہے درود و سلام نے. پڑھیے صلی اللہ علیہ کا یا وسلم علیک یا حبیب اللہ, بلغ العلا بکمالہ
अशफ़त जाबे जमाल हसन जमी अखिसाल ही। फिर मुकद्दर अला पड़ेगा सल्लो अलैहि व आलिही सल्लो मकसूदे कायनात खैर उन्निसा हुसैन हसन मुस्तफा अली वाले ही वाले ही वाले ही सल्लो अलैहि व आलिहि सल्लो सल्लो अलैहि व आलिहि सल्लो अलैहि व आलिहि सल्लो अलैहि व आलिहि। और आए दुख शेर सुनिए आए दुख जिधर से उधर गए जी आए दुख जिधर से उधर गए जी आए दुख जिधर से उधर गए जी आए दुख जिधर से उधर गए मेरे बिगड़े का बिगड़े काम संवर गए कब मैंने जब जुबान से ये कहा सल्लो अलैहि व आलिहि सल्लो अलैहि व आलिहि सल्लो अलैहि व नस्बत वाले बैठे हैं। अशार बहुत मगर इस पर इत्तेफाक कर रहा हूँ। तवज्जो हाजिर है जिसको बात समझ में आ रही है जरा मोहब्बत से कहिए सुभान अल्लाह। जरा आपकी आवाज नहीं आई गज की कहिए जरा सुभान अल्लाह। तो फिर नस्बत वाला आप मेरे साथ पढ़ेगा क्या कि मैं था क्या मुझे क्या बना दिया जी मैं था क्या मुझे क्या बना दिया जी मैं था क्या मुझे क्या बना ना तो इसमें मेरा कमाल है ना तो इसमें मेरा कमाल है ना ये फलसफा है शऊर का मुझे रखते हैं अपनी निगाह में ये करम है मेरे हुजूर का जी मैं था क्या मुझे क्या बना दिया जी मैं था क्या मुझे क्या बना सुर नाल जेकर हो जाए सुर तेरी तेनू सुर लग जाए सुर ले की ते गुरु नू मनिए जेकर नाल गुर दे गुर फिर दस दे
शह की गुरु नु मनिए जे कर नाल गुरदे गुर फिर दस दे गुर शह की ते दुर दुर आखे साईं दुर हो जा हो जावे दुर बाकी रहंदा किए रखी सुर तू सजन सैयदा नाल बिना सैयदा दे जगते है किए जी मैं था क्या मुझे क्या बना दिया जी मैं था क्या मुझे क्या बना दिया जी मैं था क्या मुझे क्या बना दिया ही से मुझे कुछ पिला के छोड़ दिया निगाह ही से मुझे कुछ पिला के छोड़ दिया खुदी के पुतले को बेखुद बना के छोड़ दिया फरिश्ते जा रहे थे जहन्नुम को लेकर मुझे पर हुजूर ने मुझे उनसे छुड़ा के छोड़ दिया जी मैं था क्या मुझे क्या बना दिया जी मैं था क्या मुझे अनल हक है विरद जुबां चढ़िया जिदा जी जावे सूली चढ़ सकते ते जे कर साईं वसाउण कुछ जियां फिर केड़ा माई दा लाल उजाड़ सकते जे कर साईं वसाउण कुछ जियां फिर केड़ा माई दा लाल उजाड़ सकदा ते खसमा बाज नहीं कोई दुहाई रब दी दफ्तर सारे गुनाहां दे साड़ सकदे मेरे पीर सोने गौसे पाक लोगो मेरी खेड नू कौन बगाड़ सकदे जी मैं था क्या मुझे क्या बना दिया जी मैं था क्या मुझे क्या बना दिया जी मैं था क्या मुझे क्या बना बेहाल बेहाल निकम्मा ते ना समझ सामे बख्ता अकल नू जंदरा सी मार छड़िया मैं मिसकीन सा किसे कुबले आना दसा की मैनू हर एक यार छड़िया फिर बुहा सैयदा दा मल के बह गया मैं हर एक ने जदू दुदकार छड़िया सजन सदके हुजूर दी आल तुम्हें इको नजर मारी फड़ के तार छड़िया जी मैं था क्या मुझे क्या बना दिया जी मैं था क्या मुझे क्या बना दिया जी मैं था क्या आखिरी कथा पेश कर रहा हूँ मुख्तसर कर जदू हाथ आए हाथ मुर्शिद दे एक अजब बहार आया ने सब मैल कुचैल खुरे ची गई होया मन दिया खूब सफाइयां पुछ देने यार सजन रल के कित्थू सजना रंगता पाया ने ओए कित्थू सजना रंगता पाया ने ओए कित्थू सजना रंगता
ता पाया ने ओए किथू सजना रंग ता पाया ने ओए किथू सजना रंग ता पाया ने मैं अर्ज करे ना हथ बन के मेरे रब दियां बे परवाइयां ने ए कर्म है कमली वाले दा के चंगियां संग अखियां लाइयां ने सग सजन हुजूर दी आल दाए छड़ी थोड़ नहीं कोई साया ने जी मैं था क्या मुझे क्या बना दिया जी मैं था क्या मुझे क्या बना दिया मुझे इश्क अहमद अता किया मुझे इश्क अहमद अता किया फिर आप पढ़ेंगे ना कि हो भला हुजूर की आल का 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 हमें जीना मरना सिखा दिया सल्लो अलैहि व आलिहि सल्लो अलैहि व आलिहि सल्लो अलैहि व आलिहि व सहबिहि अजमईन। जिसे हुजूर के जिक्र से सुकून मिला है जरा गज के गई है ना सुभान अल्लाह। शेख महदी अल फासी रहमतुल्लाहि ताला अलैह शरह दलालुल खैरात शरीफ में लिखते हैं, फरमाते हैं कि जिसको जिक्र मुस्तफा से जिसके सीने को ठंड न पड़े, फरमाया उसके सीने में धड़कने वाला दिल किसी मोमिन का हो ही नहीं सकता है। इसलिए कि मोमिन का दिल तो वो होता है जो जिक्र मुस्तफा सुनता है तो फड़क जाता है। जरा गज के कहिए सुभान अल्लाह। हम जितने भी बैठे हैं, मैं ये बात दावे से कह रहा हूं कि जिक्र मुस्तफा में आने वाला कोई किसी के लिए नहीं आया बैठा। हम बचपन में एक नात पढ़ा करते थे कि महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, अरे आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। अरे इस माहौल में अगर हमें बिठा रखा है तो ये हुजूर की मर्जी है कि हम जिक्र मुस्तफ़ा और दुरूद व सलाम पढ़ रहे हैं। दुरूद व सलाम की जितनी भी बरकात हैं वो बयान करने वाले बयान करते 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 रह जाएंगे, मगर इसकी सारी बरकात बयान न हो सकेंगी, क्योंकि जिक्र मुस्तफ़ा मेरे सैयदी क़िबला मुनीर मिल्लत रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाया करते थे कि सारे दरख्तों के कलम बन जाएं और सारे समंदरों दरियाओं का पानी स्याही बन जाए और मेरे मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम की सना लिखनी शुरू की जाए, तो फरमाया दरख्तों के कलम ख़त्म हो सकते हैं, सारे स्याहियों की पाना सारे पानियों की स्याहियाँ ख़त्म हो सकती हैं, मगर जिक्र मुस्तफ़ा का एक बाब भी पूरा नहीं हो सकता है। हुज़ूर मोहम्मद बिन सुलेमान अल जज़ूली रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपसे किसी ने पूछा कि आपने सारी जिंदगी दुरूद व सलाम की बात की है, आपको कोई और मौजू नहीं मिला, आप तो बड़े आलिम फाजिल बंदे थे, आपको इमाम भी कहा जाता था, तो आपको कोई और मौजू नहीं मिला कि आपने सारी जिंदगी दुरूद व सलाम की बात की है या दुरूद व सलाम पढ़ा है या दुरूद व सलाम पढ़ाया है। तवज्जो हाजिर है, वो मेरे हालते आना है कि नहीं, थोड़ी देर के लिए जितनी देर तशरीफ फरमाए जरा ध्यान मेरी तरफ रखी। मेरे सैयदी क़िबला मुनीर मिल्लत रहमतुल्लाह ताला अलैह आप एक मिसाल दिया करते थे, वो मिसाल सुन लें। आप माया करते थे कि टूटी चलती है ना, तो भांडा थल्ले है तो रुख लांबे है, टूटी सारा दिन चलती रहे, भांडा अंदरों जदों वेखोगे वेला तो सुखा होगा।
फरमाया टूटी चलती होवे भांडा थले ना सही थोड़ा जा लांबे रख छोड़ो मगर रुख टूटी आले पासे कर छोड़ो। फरमाया टूटी चलेगी पानी थले टिकेगा उहदे तो छिटां उड़न गियां। फरमाया भांडे दा रुख अगर सीधा होया तो छिटां नाल भी तार हो जाएगा। फरमाया अबू जहल अबू लहब सारी जिंदगी मुस्तफा दे नेड़े रहे रुख लांबे रखिया सदा वेले रहे वो वैसे करनी ने यमन च बह के रुख सीधा रखिया मेरी सरकार इत्थों बह के तार अल्लाह अकबर आज आज भी अगर नूरपुर सैयदा की धरती पे बैठकर और ये सादात ए किराम का दामन थाम कर कोई मदीने वाले को पुकारे तो आज भी झोलियां भर के खैरात अता होती है। मैं बता रहा हूं कि आप फरमाते हैं कि आपसे किसी ने पूछ लिया कि आपको कोई मौजू और नहीं मिला आपने सारी जिंदगी दुरूद सलाम की बात की है। आप फरमाते हैं कि मेरी जिंदगी में एक वाक्या ऐसा हुआ कि जिसके बाद मुझे सिवाय दुरूद सलाम पढ़ने के कोई और जिक्र करने का मौका ही नहीं मिला है। पूछा ऐसी क्या बात है। अब मैं एक सफर पर था तो सफर पर मुझे पानी की प्यास महसूस हुई और पानी की जरूरत मुझे महसूस हुई। फरमाते हैं कि मैं पानी ढूंढने के लिए मैं जा रहा हूं कि मुझे दूर महसूस हुआ कि कोई कुआं है। कहते हैं मैं उधर चला गया मैं वेख्या जाके तो उत्थे खूह सी खूह विच पानी तो है सी पर पानी डूंगा सी। मते मैं देखता रहा कि मैं कोई शय मिले जिससे मैं पानी निकालूंगा। पानी तो था मगर कोई डोल या रस्सी मौजूद नहीं थी जिससे पानी निकाला जाए। कहते मैं काफी देर देखता रहा फिर मैं पीछे हट के बैठ गया कि कोई मुसाफिर अगर यहां से आता है या कोई बंदा मुझे नजर आ जाए इस बस्ती से तो मैं उसे कहूं भाई मुझे पानी निकालने के लिए कोई शहर दे दो तो मैं पानी निकाल लूंगा। फरमाते मैं काफी देर देखता रहा मैं मुझे कोई बंदा ना मिला। इतने में ना वो जो कुआं है ना उसके साथ मुत्तसिल किसी का कच्चा मकान था और उसकी कच्ची दीवार कुएं के बिल्कुल साथ मुत्तसिल थी। फरमाते उस दीवार पर 8-9 साल की बच्ची खड़ी थी जो ये सारा मंजर देख रही थी। अब मैं आपकी तरफ देखूंगा कि आप कितनी तवज्जो से समात कर रहे हैं। फरमाते हैं कि मैं पीछे बैठा हुआ वो बच्ची ये सारा मंजर देख रही थी। थोड़ी देर के बाद बच्ची मेरा नाम लेकर बोली तो कहने लगी मोहम्मद बिन सुलेमान की होया पानी लैन आया सहते फिर लिया नहीं जे पानी लैन आया सहते फिर लिया नहीं हूं। आप कहते मैं हैरान हो गया कि मैं कभी इस धरती से कभी गुजरा नहीं मैं इस इलाके से कभी नहीं गुजरा किसी शख्स से कभी नहीं मिला मेरी कभी मुलाकात नहीं हुई यहाँ के इलाके से मैं कभी गुजरा नहीं किसी से मेरा तारुफ नहीं इसे मेरा नाम कैसे बता दिया। मैंने उसे कहा मैं कहती है मैं पानी लेन आया सा पर पानी बड़ा खूब जो पानी तो है पर पानी बड़ा डूंगा है तो कोई डोल रस्सी नहीं जिद नाल मैं पानी कढ़ा निस्बत वाले बैठे हो। तो वो बोल कर कहने लगी वाह भाई वाह उंज ते तेरे नाल इमाम भी लगता है और तुम्हारी विलायत के डंके 4 सू बचते हैं और हालत ये है कि बगैर डोल रस्सियों तेरे को खूह विचू पानी नहीं पिया निकल। अब कहते मैं उन्होंने समझाया गल तो करी जाए पर हैरान तो हैरान करी जाए। अब कहते मैं समझाया मैं धीए तू शायद गल नहीं समझी वो मैं ना धीए पानी बिच है पर एक पानी है डूंगा ते हाथ उथे जाता नहीं ते कोई डोल रस्सी हो फिर ही पानी निकलेगा ना वो डोल रस्सी तो बगैर ते पानी नहीं ना निकलता। तो कहते वो मेरे साथ मुखातिब हुई तो कहने लगी जे थोड़े को बगैर डोल रस्सी तो पानी नहीं निकलता तो फिर मैं कढ़ के दस। आप कहते हैं मैंने कहा अच्छा ये बात है तो फिर तू ही निकाल दे। आप कहते हैं मैं हैरान रह गया वो बच्ची जो दीवार पर खड़ी थी वो ना नीचे आई है ना कुछ पड़ा है। फरमाते हैं वहीं से थोड़ी सी झुकी और अपना चेहरा आगे करके उसने अपना लुआब कुएं में डाल दिया। कहते हैं खुदाए लम यसल की कसम मैं अंदाजा नहीं कर सका ओए ओदा लुआब पहला थल्ले आया या खूह विचों पानी पहले। कहते पानी बाहर आया ना तो मैं हैरान था। अब वो मुझसे मुखातिब होकर कहने लगी मोहम्मद बिन सुलेमान परेशान ना हो ए पानी हुण थल्ले नहीं जांदा ए उत्ते ही रहेगा जिन्ना चिर तक हुण मैं इनू थल्ले ना जाण नू आखां ए थल्ले जाए। सुभान अल्लाह नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी सुभान अल्लाह। अब फरमाते हैं कि मैं अब पानी क्या इस्तेमाल करना था अब पानी का इस्तेमाल तो भूल गया। मैं उन्होंने आख्या मैं कहती है ये पानी तो हूँ बाद इस्तेमाल करेंगे पहले मैंने ये दस पढ़ के फूकिया किया कि पानी भी तेरा हया करके बाहर आ गया। मैंने ये दस ये जी चिंगारी है कि लई है
हमने भी सारी जिंदगी कुरान और सुन्नत का दर्स दिया है, कुरान पढ़ाया, नबी का फरमान पढ़ाया है, ओए कम तो ये वजीफा तो साढ़े को भी नहीं आया कि पानी हया करके ऊपर आ जाए। वो बच्ची मुखातिब हुई, अब आपकी तवज्जो चाह रहा हूँ और अब आपके जज्बात देखूंगा कि आप ठंड से ठंडे हो गए या जिक्र मुस्तफा की गर्मी से गर्म बैठे हैं। आप फरमाते हैं वो बच्ची मुझसे मुखातिब हुई और मुखातिब होकर कहने लगी ये राज था, मैंने बताया किसी को नहीं, आप पूछ रहे हैं तो बता रही हूँ कि ये मैं कोई ज्यादा वजीफे नहीं करती, एक ही वजीफा है जो बचपन में माँ बाप ने मुझे सिखाया था उसको पल्ले बांधा है और वही करती हूँ। पूछा क्या करती हो, फरमाया जितनी देर जागती रहती हूँ बावजू हो जाती हूँ और सुबह शाम अपने नबी की जात पर दुरूद और सलाम पढ़ती रहती। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, अल्लाह नारे रिसालत, नारे हैदरी, ताजदारे खत्मे नबूवत, उलमाए हक अहले सुन्नत, मोहतरम जनाब रिहान रूफी साहब तशरीफ लाए दिल दिया ताक रहे ना खुशामदीद कहने आ नारे रिसालत। तवज्जो हाजिर है, सना खान मुस्तफ़ा दूर से चल के तशरीफ लाए हैं, हम इनको खुश आमदेद कहते हैं। अल्लाह सब जिक्र मुस्तफ़ा करने वालों को सलामत रखे। तवज्जो हाजिर है, वो हाजिर है कि थक गए हो यार, वो जे थके नहीं तो सुभान अल्लाह तो कह छोड़ो, थोड़ी सुभान अल्लाह दसे कि थक गए हो कि नहीं थके, जे नहीं थके तो गज के आखो ना सुभान अल्लाह। अच्छा ये आज हम यहां खुशी की तकरीब में बैठे हैं तो हजरत इमाम कस्तलानी भी इसको लिख रहे हैं, इमाम ज़ुरकानी ने भी इसको लिखा है, नुज़हतुल मजालिस अल मवाहिब दुनिया और भी कसीर कुतुब में यह बात मौजूद है कि कायनात में, आइए आपको मैं ले जाता हूं कि जब धरती पे सबसे पहला निकाह हुआ था, तेरे और मेरे बाप हजरत आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, फिर उनसे कुरान कह रहा है, मुख्तसर कर रहा हूं क्योंकि वक्त की किल्लत दामनगीर है, हम जल्द अपनी बात को मुकम्मल करना चाह रहे हैं। तवज्जो हाजिर है, जिन्हीं को थोड़ी तवज्जो हाजिर है उन्हीं को सुभान अल्लाह कह छोड़ो, जे थोड़ी हाजिर है फिर थोड़ी कहनी है, जे बहुत ही हाजिर है फिर बहुत ही कह छोड़ो ना जरा सुभान अल्लाह। दीवान मेरे और तेरे बाप का निकाह हो रहा है, जानते हो दूल्हा हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं तो दुल्हन हजरत अम्मा हव्वा सलामुल्लाह अलैहा है, और अब मैं आपकी सुभान अल्लाह जरूर सुनना चाहूंगा कि दूल्हा दुल्हन तो सुन लिए, ये भी सुन लो निकाह पढ़ाने वाला खुद खुदा हो गया है, अल्लाह निकाह पढ़ा रहा, अल्लाह ने निकाह पढ़ाया तो अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को इरशाद फरमाया, फरमाया आदम ये हव्वा तुम पर हलाल तब होगी जब इसका हक महर अदा करो। मैं पंजाबी च भी दस देना, मैं ए तां तेरे ते हलाल होनी है जे तू इहदा हक महर पहले देगा, ते हक महर देगा तो फिर तेरे ते हलाल है, जिन्ना चिर तक हक महर ने देगा ये हलाल है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया पर पहले इंसान, हजरत आदम पहला नबी, हजरत आदम अलैहिस्सलाम पहला निकाह भी दुनिया पर उन्हीं का हो रहा है। आपने अर्ज किया अल्लाह इससे पहले कोई निकाह हुआ नहीं, कोई हक के महर अदा हुआ नहीं, मुझे तो मालूम तो होना कि हक के महर क्या है और किस तरह देना है, कितना देना है, मुझे बताया भी तो जाए। पहला निकाह है, रब ने पहले निकाह पर बता दिया कि निकाह में बरकत कैसे आती है, निकाह में नूर कैसे आता है, निकाह पर रब की रहमत कैसे आती है, सुनिए और अपना सीना चौड़ा करिए। रब ताला हजरत आदम को फरमा रहा है, पहला इंसान भी, पहला नबी भी, पहला निकाह भी, रब कह रहा है, फरमाया आदम तुझे मालूम नहीं है कि हक के महर क्या अदा होगा, तो सुनो मैं तुम्हें बता रहा हूं क्या हक के महर होगा,
या अल्लाह बताना, पहले कोई निकाह नहीं हुआ, पहले हक के महर अदा नहीं हुआ, बता क्या हक के महर होगा। रब पहले इंसान को, पहले नबी को, पहले निकाह पर बता रहा है, फरमाया आदम हाथ बांध, सर झुका और मेरे मोहम्मद की जात पर दुरूद व सलाम पढ़। अल्लाह जिंदाबाद, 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 जिंदाबाद। आदम हाथ बांध सर को झुका, और एक रिवायत में मिलता है तीन बार फरमाया, एक में मिलता है 20 बार फरमाया, जो सिका मारूफ रिवायत में, एक रिवायत में मिलता है 100 बार फरमाया, और एक रिवायत में मिलता है रब ने फरमाया आदम 1000 बार मेरे मोहम्मद की जात पर दुरूद व सलाम पढ़ के। यहाँ उलमा तशरीफ फरमाए, इनकी मौजूदगी में जिम्मेदारी से एक बात कर रहा हूँ कि यहाँ से जानते हो कौन सा हजरत आदम अलैहिस्सलाम को रब ने इरशाद फरमाया, फरमाया 1000 बार पढ़ के सुनाना है, ते सा लै लै के ना पढ़ी, इको सा विच पढ़ के सुनाई। तो मुफस्सिरीन किराम लिख रहे हैं, फुकहा लिख रहे हैं कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम, इमाम ज़ुरकानी ने इसकी शरह लिखी है, और मैं जब पढ़ रहे थे तो दरमियान में आपका सांस टूट गया। अब बड़ी इल्म की बात, नुक्ते की उलमा के लिए बता रहा हूँ, सांस टूट गया, रब ने कहा जो पढ़ लिया वो मुअज्जल ठहरा, जो नहीं पढ़ा वो गैर मुअज्जल हो गया। मैं जो पढ़ लिया है वो अदा हो गया, जो रह गया बाद मेरे नबी की ज़ात उते पढ़ के सुना नहीं, पर पढ़ना जरूर है। मैं कहता हूँ रब ने पहले निकाह पर बता दिया कि निकाह विच जे बरकत होवे ते जिक्र मुस्तफा ना होती है, अगर निकाह में रहमत हो तो जिक्र मुस्तफा पर होती है। देखो सैयदों ने करके बताया है ना कि हमारी ये शादियां होती हैं तो नाच गाना नहीं होता, कोई खुसरे नहीं आते। मेरे सैयदी किबला मुनीर मिल्लत रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाया करते थे, वो जेड़े कम दा इब्तदाई रब नू नाराज करके कर ले आई, अगू किवें तू इस गल दी उम्मीद रखना कि रब तेरी जिंदगी विच बरकतां पाएगा। फरमाया जब जिसने बरकतें डालनी थी उसे राजी नहीं किया, और फिर मांगता किससे है बरकतें, बरकतें तो देने वाला खुदा है, रहमतें मुस्तफा के सदके से मिलती हैं, इज्जतें मुस्तफा के सदके से मिलती हैं, और ये सारा कुछ जो मिला है, जिसे मिला है, जब भी मिला है मोहम्मद मुस्तफा के सदके से मिला है। आप फिर ये सवाल कर सकते हैं, ये देखिए सादात ने कितना खूबसूरत ये हमें मौका दिया है, अपनी खुशी को ऐसे करके बताया है कि हमारी खुशियां भी जिक्र मुस्तफा से ही होती हैं। कहीं उलमा को बुलाया, कहीं तिलावत कारी कुरान को बुलाया, कहीं सनाखान मुस्तफा को बुलाया, आओ भाई क्या करो, हमें जिक्र मुस्तफा को सुनाओ, ताकि हमारी हमने क्यों इन्होंने मैं ना मेरे सैयदी फरमाते होंगे सन, अब मैं सुन कि जेड़ा बंदा प्यो दियां गल्लां ते अमल करे ना, मैं गल जरा थोड़ी डाढ़ी करन लगा तो पता नहीं मैं तुहानू समझा सका या ना, मैं करनी है पर जे तुहानू समझ आई तो सुभान अल्लाह, मैनू नहीं समझ आ जाएगी कि तुहानू समझ आ गई है, ना समझ आई तो मैनू तुहाडी सुभान अल्लाह तो ही पता चल जाएगा कि तुहानू समझ नहीं आई। अब मानो सर कि जेड़ा बंदा प्यो दियां गल्लां उत्ते पहरा दे ना, लोगों नू आखदे ने भाई ये बड़ा चंगा पुत्र है अपने प्यो ते गया है, वाह ये बड़ा चंगा पुत्र है अपने प्यो ते गया है। आप फरमाया करते थे मेरे ते प्यो ने निकाह विच दुरूद व सलाम पढ़ के दसिया सी, ओ जेड़ा जेड़ा बाद विच अपने निकाह विच दुरूद व सलाम पढ़ेगा समझ लियो प्यो उते। सुभान अल्लाह, असी ते भाई आ जिक्र करके दसने पे, असी ते अपने प्यो ते गए हां, ताई ते जिक्र मुस्तफा दी महफिल रख लईए, असी किसी होर दे प्यो ते गए हुंदे ते फिर ओदे वालियां महफिल रखदे, असी क्यों जाइए किसी होर दे, हम तो अपने बाप पर गए हैं, और हमें और जिक्र मुस्तफा अलैहिस्सलाम की बरकतें ही तो हैं कि आज अल्लाह तबारक व तआला ने हमें यूं जमा करके बिठाया हुआ है। और वासिफ अली वासिफ अल्लाह रहमत की जुबान से कहूँ तो मैं ये जरूर कहूँगा, वो क्या कहते हैं, कहते हैं पता चले ये महबूब ही महबूब नबी सिर्फ अल्लाह का महबूब नहीं बल्कि महबूब दे चाहने वाले भी अल्लाह के महबूब बन गए, इसीलिए तो बार बार बुलाकर अपने महबूब के जिक्र की मजलिसें रखा लेता है। क्या समझते हो, यहाँ आए हैं तो खुद आए बैठे, बोलो हम खुद आए,
हमें मुस्तफा ने बुला रखा है। वो जिदी महफल है उन्होंने बुलाया है, ये तो उनके घर वाले हैं। अगर आपकी तवज्जो हाजिर हो तो बात और आगे करूं। कि थक गए हो? वो थकते नहीं गए, वक्त भी मैं कोशिश कर रहा हूं कि इसको जल्दी समेटा जाए। नारे थकी थकी अल्लाह अकबर आई है, उन नारा रिसालत से मैं देखना कि थकी है या सही है। अच्छा बात को इख्तिताम की तरफ ला रहा हूं। हजरत उमर फारूक आजम इमाम बहकी ने इसको लिखा। हजरत उमर फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमा रहे हैं, वो वाकया आपके ज़हन में है कि हम क्यों जिक्र कर रहे हैं। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम, थोड़ी सी तवज्जो चाह रहा हूं, आपको वो वाकया याद करवा रहा हूं। और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कुरान में उसका सारा जिक्र है। आप चले सफर पर, चले पहले तय हो गया भाई तुम मेरे को गल पूछनी नहीं, जो भी हो तू चुप रहना, तू नहीं पूछनी, मैं जो भी करता रहा ठीक है, आप चुप रहे। पर फिर जब्त इंसान है, जब्त टूट गया और जाकर पूछ लिया जिथे वो आपने मल्ले वाले ने ना रोटी पूछी, ना पानी ना दिता, ना गल ना बात, इंज ही टोरचड़ा जाओगा। आगे गए तो उसी मोहल्ले के आखिर दीवार डिगी पई, मैं फटाफट इन गल समेटना। आपने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने नाल लाया, क्या जी चलो ऐ दीवार बना छी। वो दीवार तो बना छी तो हजरत मूसा बोल पे, कह लगे लो इस पिंड वाले ना रोटी दी ना पानी दिता, तो कंधा भी इन्हें दिए तुम बनानी चेते आ गई। वो कंध किसी होर बना लेंगे, बनानी सी इस पिंड चो ना रोटी ना पानी, तो कंध फिर इन्हों की बना छी। अब कहा कि अब तुम मेरे साथ चल तो नहीं सकता, क्योंकि तय हुआ था कि गल पूछनी कोई नहीं, मगर अब तुझे बता देता हूँ, बता ये देता हूँ। जानता है कुरान कहता है काना अबू हुमा सालिहा, रब आंदा है कि तेनु हजरत खिजर बोले तो कहने लगे मूसा जानते हो ये थले यतीमा का माल है, इस कंध थले यतीमा का माल है। अगली गल मैं सुननी है कि तुसी कदे तवज्जो ना सुनी, तो इनू भला सांभिया क्यों है? इस वजह तू काना अबू हुमा सालिहा, इन्हों का दादा बड़ा नेक सी, इन्हों का दादा बड़ा नेक सी, तो एक कंध थले ना खजाना धर गया। ये हुण यतीम ने आपां इन्हों का फौत हो गया, तो जे कंध सारी उत्तों ढह गई, उत्तों ईटा लै गए, जो साडा बड़ा सी सवाब का कम समझने ना कुछ ढह जाए, असीं हौली हौली करके कोशिश करने एक एक ईटी सही पर लै तो जाइए बरकत वास्ते अपने घर, हाँ थोड़ी थोड़ी मिट्टी भी सही भावें जिम्मे मर्जी करिए वो लै थोड़ी थोड़ी भावें एकदम अपना रेत भरी। मैंने याद आई असी आस्थाना शरीफ में कुछ काम हो रहा है तो उत रेत सुटाई बार तो साढ़े को कमसाए ने जो तुम गए, मैं नहीं दसना कि हम सज्जे खब्बे अगे पिछे ने ताकि जाओ तो तुम पता ना चल जाए कहड़े ने वो हमसाए ने, तो सरगी ने मैं तकरीबन तहज्जुद का वक्त तो उन्हें दाबड़ा भर भर के ना रेत का अपने घर ले जाए, वो मैं दो दाबड़े तो वेखे त्रीजी वाली बिल्कुल भी ना रह गया। मैं चलो एक दाबड़ा चलो खैर एक लौड़ होगी, वो दो दाड़ त्रीजे तो मैंने डक लिया। मैं क्यों भाई गल सुन वो यह चक्की जाना है, हस पिया कह लगा पीर जी मैं सोचा कि कोई नहीं तुसा भी तो सटाई है, तुसा भी तो लानी है, तो बरकत वाली थोड़ी जी रेत मैं भी अपने घर लै जा। मैं भाई तेन बरकत वाली यह लगी कुछ छोटी साढ़े को थोड़ी जी पुछ पाछ भी लेना कह रही है, वो मैं पीर बरकत वास्ते शह दई दी होंगी है, पीरों की भी चुके लै दई दी। अब क्या हुआ कि कभी तुसा इन्हों की कंध सुना, इन्हों की कंध बनाई है कि थले खजाना है, तो कुरान आखता कि दादा बड़ा नेक सी। जानते हो हजरत उमर फारूक आजम बता रहे हैं, कहन लगे तुहानू दसां कि दादा भला की करदा सी, दादा बड़ा नेक सी, दादा बड़ा नेक सी। अब मैं बात ते हौले करनी है पर सुभान अल्लाह तुहाडी मैं वेखनी, क्यों कि गल हौले सुनण वाली नहीं। हजरत उमर फारूक आजम फरमाने लगे, मुफस्सरीन किराम भी इसको लिख रहे हैं के फरमाया कि वो जो रब कह रहा है ना काना अबू हुमा सालिहा, उन्हें दादा बड़ा नेक सी, पूछा कादा तू नेक सी, कहा वो मुहम्मद की जात पर दुरूदो सलाम पढ़ा करता वो तानेक सी, तानेक सी। अब अगली बात जो है बात असल में वो बयान कर रहा हो, अगली बात कहा कि वो खजाना था। हजरत उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु आप बोले, आप फरमाते हैं पता है कि वो खजाना क्या था। यहां तक आपने पहले भी सुना हो, अगर आपकी तवज्जो हाजिर हो तो थोड़ा जा फोलिए के खजाना है कि फोलिए पूछा कि पता है वो खजाना क्या था, क्या था? फरमाया इन्नकन कान लौहन मिन ज़हब मक्तूबन फी, कहा वो एक सोने की मोटी तख्ती थी जिस पर कुछ लिखा हुआ था।
सुभान अल्लाह जरा गज के आखो ओ जरा बोलो तो सही सुभान अल्लाह। कहा वो सोने की मोटी तख्ती थी जिस पर कुछ लिखा हुआ था, रब उसे संभाल रहा है, नबी उसे बचा रहा है, हजरत खिजर उसकी दीवार बना रहे हैं, क्यों खजाना बच जाए। हजरत उमर फारूक आजम बयान कर रहे हैं, फरमाया वो खजाना क्या था, फरमाया वो सोने की मोटी तख्ती थी जिस पर कुछ लिखा हुआ था। पूछा हुजूर क्या लिखा हुआ था, फरमाया उस पर लिखा हुआ था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। कहा वो सोने की मोटी तख्ती थी जिस पर तेरे और मेरे नबी मोहम्मद का कलमा लिखा हुआ था। अब यहां एक जुमला याद रखा, मैं कह रहा हूं अरे सोने की तख्ती पर अगर कलमा मोहम्मद का लिखा हो तो रब बचा लेता है, और अगर तेरी मेरी मरते हुए अल्फी पर कलमा मोहम्मद का लिखा हो तो रब क्यों नहीं बचा। और कहा बचाया इसलिए है कि काना अबू हुमा सालेहा, आपा बड़ा नेक सी, ओ मैं ना जिन्हों का अब्बा एडा नेक सी उन्होंने प्रोटोकॉल पे मिलता है। अब बात जो है मैं इख्तिताम की तरफ लाया हूं, और मैं ना अब्बा जिदा नेक सी उन्होंने वो दियाल नु इना प्रोटोकॉल पे मिलता है, ते करदा की सी के मुहम्मद दी जात उत्ते दुरूदो सलाम पढ़दा सी। ओ मैं ना जे मुहम्मद दी जात उत्ते कोई दुरूदो सलाम पढ़े ते वो दियाल दा ए प्रोटोकॉल है, ते जिदी जात उत्ते दुरूदो सलाम पढ़िया जांदा वो दियाल दा किना प्रोटोकॉल। अजमत आले नबी भूल ना जाना लोगो, अजमते आले नबी भूल न जाना लोगो, अजमते आले नबी अजमते आले नबी भूल न जाना लोगो, देखना गैर की बातों में नया ना लोगों, देखना गैर की बातों में नया ना लोगों। ये तो आले नबी है। आइए बात इख्तिताम खत्म कर रहा हूँ कि जिक्र मुस्तफा करने का कोई इरादा तो करे। मोहम्मद भी झोलियां भर के अता करते हैं, मोहम्मद का खुदा भी झोलियां भर के अता फरमाता है। बगदाद का शहर है, दो मियां बीवी हैं, वो नेक हैं। नेक मैंने इसलिए कहा वो एडे परवाने दीवाने ने, असी ते साल बाद झंडियां चुंडियां ला के ते कोशिश करने हैं कि पता चल जाए असी नबी दे दीवाने हैं। हाँ इन्ना ही असं समझ बैठे हैं कि बस झंडियां ला लिया ने मिलाद हो गया भाई नबी राजी हो गया, असा देख पकाई सी ना असा भी इस महीने, हाँ इस साल बाद पता चल गया, बस इन्ना ही काफ़ी। नमाज पढ़ीए भावें नहीं पढ़ी खैरी कोई नहीं गल, जकात भावें दिती खैरी कोई नहीं गल, दूजे का भावें करू मार दिया बन्ना विच कर लिया फिर कि गल खैरी कोई नहीं गल। और चलिया और मिलाद ऐसे नहीं मनाया जाता, मेरे सही जी फरमाया करते तो मिलाद भी मनाया कर, तो मिलाद वाले नू भी मनाया कर, मिलाद वाला राजी होगा गल फिर पढ़नी है। मिलाद तो तू मनाए ते नाल ही किसी का हिस्सा कोशिश करे कि मैनू मरना भी आए तो मैं खिंच के फटाफट तुरू के अपने आले पासे करना, कदे भरा मेरा मुंह लांबे करे ना ते सहन करके मैं फटाफट अपने नामे लवा ला, ये कदे मेरा हां ए भरा कदे मारी जाए ना जी ते आल ही मर जाए किते ते सारा कुछ मैनू लभ जाए, जे ते इहो जे इरादे ने ते फिर कल तू मिलाद मनाया। मिलाद मनाना है तो मिलाद वाले को मनाना पड़ेगा, अपनी मजलिसों के रंग बदलने पड़ेंगे, अपनी नीयतों के रंग बदलने पड़ेंगे, अपने किरदार का रंग बदलना पड़ेगा, और किरदार से ना पड़ेगा कि हम गुलामान मोहम्मद मुस्तफा। किरदार से गुलाम बनिए, मुंह नाल ते हर कोई आख दे, मुंह नाल ते हर कोई आख दे भाई मैं नबी दा गुलाम हां, जब तक किरदार से गुलाम नहीं बनोगे तब तक बात नहीं बनेगी। अब वो क्या करते हैं वो मियां बीवी, हर महीने ही नबी का मिलाद रख लेते हैं, उन्हां दे नाल दे घर ना काफर सन मियां बीवी। आखिरी बात करके गुफ्तगू समेट रहा, तवज्जो हाजिर है, सुभान अल्लाह नहीं आई तुहाडी कोई और नाल दे करना, वो भी मियां बीबी ने तो है काफिर, उन्हां दी बीबी जिहड़ी है ना वो मिलाद मनाने वालियां दे घर आ गई, तो उन्हां दी बीबी नूं आके आखदी है भैया तुसीं की करदे हो भाई हर महीने जेगा जेगा पका के
ते मंडी जांदे हो ये की करदे हो सादी बात कर दी सादी बीबी सी सादे जवाब दिता उन्हें आखिया भाई ये असी अपने नबी का मिलाद करने सुभान अल्लाह तुहाडी मैं अगली गल तो सुननी उन्हें पूछा मिलाद की हुंदा है क्यों करीदा इहदे नाल की फायदा हुंदा है सादी गल का सादा जवाब हुण मैं देखा कहन लगी मिलाद करिए तो जिहदा मिलाद होवे वह राजी हो जाए उन्हें कहे तो मतलब तुसी नबी का मिलाद करते हो तो नबी तुहाडे ते राजी हो जाता है जहां असीं नबी का मिलाद करने नबी साढ़े ते राजी हो जाए वह कर गई गल उहदे बड़ी असर की घर जाके ना तो बंदे नूं कहन लगी भाई आ वेखे ना भलिया लोग आए नाल जिहड़े ने साडे ये नबी दे गुलाम ने अपने तो हर महीने नबी का मिलाद करते हैं तो आंदे ने नबी का मिलाद करिए तो नबी राजी हो जाता है तो जे तू आखे तो असी भी उन्होंने नबी का मिलाद ना घर रख लीए आखा चली हुई है ओए जे उन्होंने ता मिलाद मनाते हैं कि उन्होंने नबी का कलमा पढ़िया तो तू उस नबी का कलमा नहीं पढ़िया मिलाद कितों रख ले मिलाद रखना वे जिस नबी का पहले उस नबी का कलमा पढ़ी दे कलमा तो पढ़िया कोई नहीं तो मिलाद रख लेगी राजी होना नबी ने राजी उनके पहले नबी का कलमा पढ़ेगी तो फिर राजी होगा फिर मिलाद बनावेगी तो फिर राजी होगा कलमा तो पढ़िया बस ये बहस होती रही नींद आ गई बीबी सौ गई बीबी का दी सुती मुकद्दर जाग उठे कमली वाला ख्वाब में आ गया कमली वाले हुजूर ख्वाब में आ गए हुजूर तशरीफ लाए नूर ही नूर देख रही है बंदे बंदे खिलार के पुछदी भाई आ कौन है आ कौन हर कोई अपने ध्यान और जिदे सामने चेहरा मुस्तफा आ गया वो किसी होर दी गल दा जवाब कित्थों दे सामने देखा ना पूछे कौन एक बंदा खलो गया उन्हें पूछण लगी आ कौन है वो कहन लगा तेनू नहीं पता नहीं मैनू तो नहीं पता वो कहन लगा ये ओही ने जिदे वास्ते रब ने सारी कायनात बना छड़ी ये मुहम्मद मुस्तफा अलैहिस्सलाम की जात पाक है कहन लगी जी मैं मिलना चाहवा तो मुलाकात हो जाएगी उन्होंने कहा हो जाएगी की करा नेड़े जा नेड़े जाएगी तो नबी मिल पाएगा नहीं गल समझ आई नेड़े जाएगी तो नबी मिल पाएगा पता चलिया नबी दे नेड़े होइए तो नबी मिल पैंदा होना अब वो करीब जाती है चेहरा मुस्तफा नूर में हुजूर अलैहिस्सलाम की जियारत हुई तो हुजूर के सामने जब पहुंची ना तो हुजूर ने पहले ही इरशाद फरमा दिया वो फरमाया आ गई है जी हुजूर आ गई फरमाया मिलाद का लंगर भी ले आइए कहो हुजूर मिलाद का लंगर ते तां ले आउंदी जे तुहाडा मिलाद मनाउंदी ते तुहाडा मिलाद ते तां कोई मनाए जे तुहाडा कोई कलमा पढ़े ते मैं ते तुहाडा कलमा नहीं पढ़िया ते तुहाडा मिलाद किवें मनावांगी हुजूर ने इरशाद फरमाया कलमा पढ़ाण ही ते आए आ का कलमा ही तो पढ़ाने आए हुजूर ने कलमा पढ़ाया फरमाया पढ़ो कलमा कलमा पढ़ने लगे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु इतने में आंख खुल गई आंख खुली तो कलमा मुहम्मद दा पढ़दी सी आंख खुली ना नाल ही बंदा जी सुते सब ने देखा बंदा सुता उठी ना तो उठ के अपने भांडे लांबे करन लग पई अपने कपड़े लांबे करन लग पई भांडे लांबे करन लग पई इन्ने चिर नूं बंदा भी उठ पिया बंदे ने उठिया तो वेख्या बीबी उरी अपने भांडे भी लांबे करी जांदे ने कपड़े भी लांबे करी जांदे उन्हें पुछिया ही नहीं उन्हूं कि की पी करदी वो उठिया ना तो उन्हें अपने भांडे लांबे करने शुरू कर दिते उन्हें अपने कपड़े लांबे करने शुरू कर दिए वो बीबी बंदा ना पूछे गल तो उरे रह ही लाए को वाट उठ के गल तो बीबी जड़ी गल पूछे ना तो को रहा नहीं जाता उन्हें कोई एक दो मिनट इंतजार किया फिर उन्हें पूछे उन्हें कहा भलिया लोग आ की पे करना है उन्हें कहा मैं तेन पूछे तू की पे करनी तू काफर है ते मैं नबी का कलमा पढ़ लिया तू काफर है ते मैं नबी का कलमा पढ़ लिया अब बात जरा मोहब्बत से सुनने वाली उन्हें कहा तू काफर है ते मैं नबी का कलमा पढ़ लिया ताई ते मैं तेरे तू भांडे कपड़े बखरे कर लेने जब उसने कहा ना तू काफिर है ते मैं नबी दा कलमा पढ़ लिया वो आगे बढ़ा और पढ़कर बीबी के मुंह पे हाथ रखा और कहने लगा खबरदार और मुझे काफिर ना कहना जो रात को तुझे जलवा दिखा गए वो मुझे भी कलमा पढ़ा गए या रसूल अल्लाह शब इंतजार मैं सो गया वो मेरा नसीब जगा गए शब इंतजार मैं सो गया शब इंतजार मैं सो गया वो मेरा नसीब जगा
ये करम है मेरे करीम का कि वो मेरे ख्वाब में आ गए। ये करम है मेरे करीम का जी, ये करम है मेरे करीम का जी, ये करम है मेरे करीम का कि वो मेरे ख्वाब में आ गए। शब इंतजार मैं सो गया। हमने आज मशकूर हैं हम, शुक्रगुजार हैं इन सादात किराम के जिन्होंने वो रिवायत बदली और हमें बताया कि निकाह ऐसे होते हैं, बरकतें ऐसे आती हैं, रहमतें ऐसे नसीब होती हैं, इज्जतें ऐसे नसीब होती हैं और कि वो रंग बदला है, बताया है हमें नाच नाच के ते जड़ा निकाह करिए। मेरे सेठ जी फरमाया करते थे कि वो कई लोग शराब भी रख लेते हैं, हमने देखा है जिसने शराब पी 40 दिन तक तो वो नापाक है। बोलिए है ना, बोलो। तो जिहड़ा नापाकी दी हालत च अपनी बीवी दे कोल गया और फिर उसको कोई औलाद नसीब हो जाए फिर आखे ये मेरी फरमा बरदार हो गई, हो सकती है? बोलो। तो जिस जिक्र मुस्तफा करता हुआ अपने अच्छे कदम की तरफ बढ़ा है और दुआ की है और दुरूद सलाम की सदाएं बुलंद की हैं, मनु ये दसो इन सदावों के विच जिहड़ी रब औलाद अता करेगा वह नबी दी गुलाम बनेगी कि नहीं बनेगी? वो कहेगी कि लबई का या, वो नारा लगाएगा कि ताजदार खत्मे नबूवत, हाथ बुलंद करके जरा ना, ताजदार खत्मे नबूवत, ताजदार खत्मे नबूवत, ताजदार खत्मे नबूवत। दुआ करते हैं अल्लाह तबारक व तआला इन सादात के इकबाल को मजीद बुलंद फरमाए और इस खुशी में मजीद बरकतें अता फरमाए। अल्लाह करीम इस आस्थाने को सलामत रखे। मैं यही कहूँगा दोनों आलम में तुझे मकसूद घर आराम है तो आओ दामन उनका थाम लो जिनका मोहम्मद नाम है। वमा अलैना इल्लल बलाग़ुल मुबीन व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।